मेरे श्रोताओं, लीजिए रामनरेश शास्त्री की आवाज में, और ये भी एक भजन और किस प्रकार से है, शिवम स्टूडियो के माध्यम से। अरे ओ जागी मुसाफिर देख जरा, वो तो कूच की नौबती बाज रही। ओ जागी मुसाफिर देख जरा, वो तो कूच की नौबती बाज रही। कोई आज गया कोई काल गया, कोई जाने को तैयार खड़ा। नए कायम कोई मुकाम यहाँ, चिरकाल से यही रिवाज रही। जागी मुसाफिर देख जरा, वो तो कूच की नौबत बाज रही। और मेरे श्रोता बंधु ध्यान देंगे, इस देश में चोर चकोर घने, निज माल को राख संभाल सदा। बहुते होशियार लुटे यहाँ पर, नहीं साबित काहू की लाज रहे। फिर देख जरा, वो तो कूच की नौबती बाज रही। अब तो तजियाल से को मन में तैयारी कर ले चलिवे की। ब्रह्मानंद देर करो न जरा, तेरे सिर पे बिजली गाज रही। ओ जागी मुसाफिर देख जरा, वो तो की नौबती बाज रही। ओ